हमारी सेहत के लिए हरी इलायची बेहद गुणकारी साबित हो सकती है। अगर हम इसका हर रोज यूज करेंगे तो हमारी सेहत को कई लाभ मिलेंगे। हरी इलायची हमारी सेहत के लिए भी बहुत फायदेमंद होती है। अगर आप नियमित रूप से इसका सेवन करते हैं तो इससे आप हमेशा सेहतमंद रह सकते हैं। हरी इलायची के सेवन से आप गले की खराश, सूजन, सांसों की दुर्गंध जैसी कई परेशानियों से राहत पा सकते हैं। चलिए जानते हैं हरी इलायची के सेहत लाभ के बारे में। क्या आप खांसी से परेशान हैं? तो इससे छुटकारा पाने के लिए अदरक के एक टुकड़े में एक हरी इलायची और 3 से 4 तुलसी के पत्तों को मिलाकर एक साथ सेवन कीजिए। हर रोज इसका सेवन करने से पुरानी खांसी भी ठीक हो जाती है। दाइश, क्या आप मुंह के छालों से परेशान हैं? तो इनसे राहत पाने के लिए हरी इलायची के दानों को पीसकर इसमें मिश्री का पाउडर मिलाकर अपने छालों पर लगाना चाहिए। दिन में 2 से 3 बार ऐसा करने से छालों से जल्द ही छुटकारा मिलता है। क्या आप सर्दी जुकाम की वजह से गले में इंफेक्शन और सूजन की समस्या हो गई है? तो इससे छुटकारा पाने के लिए 2 या 3 हरी इलायची को पीसकर मूली के पानी में मिलाकर पिए। ऐसा करने से आपके गले का इंफेक्शन दूर हो जाएगा और सूजन की परेशानी भी कम हो जाएगी।